everyone, welcome back in today's class. My dear students, we have done till question number 7 of exercise 10.5 in the previous video. Today we are supposed to start with question number 8 of the same exercise. Okay, question number 8. If known parallel sides of a trapezium are equal, then prove that it is cyclic. Okay, अगर हमारे पास कोई trapezium है, उसकी जो known parallel sides हैं, ये ऊपर वाली और नीचे वाली, these two are parallel side and this AD and this BC are known parallel sides. If they are equal, they are given this known parallel sides are equal, that means our AD is equal to BC are equal, then prove that it is cyclic. We have to show that this trapezium is a cyclic coordinator. Okay, here we will show to prove, or first we will write given. What is given to us? Given A, B, C, D is a trapezium. Trapezium having non-parallel sides, same. Non-parallel sides same. In bracket you may mention that AD is equal to our BC. This information they have given to us. Now I will write here to prove. मेरे को prove क्या करना है इस question में? To prove एक cyclic quadrilateral है या एक cyclic है, और cyclic में हमें क्या दिखाना होता है? I have to show that opposite angles are of the sum of opposite angle are of 90 degree. इन दो angle का sum हमारे पास 180 होना चाहिए. मेरे को दिखाना क्या है? I have to show angle A plus angle C is of 180 degree, या मैं क्या show कर सकती हूँ? Angle B, angle D का जो sum है वो 180 हो. So I have to show A, B, C, D is cyclic. और अगर आप चाहो तो bracket में और ज़्यादा specify कर सकते हैं. That means I have to show angle A plus angle C is of 180 degree. किसी एक pair को हम 180 का prove कर देंगे, others automatically will be of 180 degree, that we know. Okay, so here we will write construction. We have to construct a bit in this question. Construction, I have drawn a perpendicular from A on DC at point E. This is perpendicular, means this angle will be of 90 degree. Same, I have drawn a perpendicular from point B on DC at F. Okay, this AE and BC are the two perpendiculars. Here we will write AE and BF are the perpendiculars drawn on base CD. This is our base CD. Okay, now I will take my triangle. Here my solution will start. Solution, or you may write proof. Solution will start. I will take my this triangle and this triangle. Triangle ADE जो अभी अभी हमने construct की है, and triangle BC and F. Triangle BC and F. I will try to prove them congruent by taking any few of the conditions. तो हम यहाँ पे कौन सी condition ले सकते हैं? First, AD is equal to BC. AD is equal to BC. This is given. ये तो हमें question में given ही था. Non parallel sides जो थी हमारे पास trapezium की, वो equal थी. तो ये चीज given थी. यहाँ पे AED का जो angle है 90 degree है. AED angle जो है 90 degree का. BFC angle BFC, वो भी angle हमारे पास कितने degree का है? 90 degree का. Okay, we can mention 90 degree. अब एक चीज देखें, AE सेम पॉइंट से परपेंडिकुलर, मतलब दो पैरेलल के बीच में जब भी हम हाइट डालते हैं, द लेंथ ऑफ दैट हाइट विल ऑलवेज बी सेम. AE यहाँ का परपेंडिकुलर है, BF यहाँ से, दो पैरेलल के बीच में हमने परपेंडिकुलर्स ड्रॉ किए हैं, तो परपेंडिकुलर्स हमेशा इक्वल लेंथ के होते हैं. वी विल राइट हियर AE विल बी इक्वल टू BF, परपेंडिकुलर्स ड्रॉन बिटवीन द पैरेलल्स. तो वो सेम हाइट के होते हैं, आप मेंशन कर सकते हैं. नाउ दिस इज माय, दिस इज व्हाट, 90 डिग्री, दिस इज व्हाट, हाइपोटेन्यूज, एंड दिस इज वन साइड. सो व्हाट, बाय व्हाट कंडीशन? बाय RHS कंडीशन ऑफ कॉन्ग्रुएंसी. कंडीशन ऑफ कॉन्ग्रुएंसी
congruency triangle AED is congruent to triangle BC and F. These two triangles are congruent. तो हम क्या ले सकते हैं, क्या मेरा एंगल जो D है वो एंगल C के इक्वल हो जाएगा? Yes, of course it will be. Angle D will be equal to angle C by CPCT, corresponding parts of the congruent triangle. C angle C जो है मेरा किसके इक्वल आ चुका है? D के इक्वल. अभी हम अपने क्वेश्चन को यहीं पे छोड़ देते हैं, थोड़ा सा इधर चलते हैं. अब हमने एक चीज पढ़ी थी, when we have two parallel lines or one transversal line if it cuts, so इन दो एंगल का सम हमेशा 180 होता है. This is angle D A and this is angle D. इन दोनों का सम हमेशा किसके इक्वल होता है? 180 degree property, co-interior angles. Co-interior angles. तो यहाँ पे क्या लेके चलूंगी, एंगल ए प्लस एंगल डी का जो सम होगा वो किसके इक्वल होगा? 180 के इक्वल. फाइन, यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं co-interior angles. Co-interior angles. Okay. Now, what is the value of angle D? अभी अभी हमने क्या दिखाया कि angle D तो किसके इक्वल है? Angle C के इक्वल है. हम यहाँ को रिप्लेस कर सकते हैं, इफ यू वॉन्ट टू पुट, ये इक्वेशन वन कर सकते हैं. यहाँ पे आप कर सकते हैं एंगल ए प्लस एंगल सी इज इक्वल टू 180 डिग्री. ब्रैकेट में मेंशन कर सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन वन. ये आपने कहाँ से चेंज किया है? फ्रॉम इक्वेशन वन. ठीक है, यही चीज हमें शो करनी थी कि जो ऑपोजिट एंगल है, एंगल ए प्लस एंगल सी का जो सम है वो किसके इक्वल शो करना था हमें? 180 के इक्वल. वी हैव शोन, यही शो करना था. सी टू प्रूव में हमने यहाँ पे लिखा था कि एंगल ए प्लस एंगल सी का जो सम है वो किसके इक्वल आना चाहिए? 180 के इक्वल. वी हैव प्रूव. दूसरा सेट प्रूव करके दिखाने की जरूरत नहीं है, बट इफ यू वॉन्ट टू प्रूव यू कैन प्रूव. फाइन, आई होप दिस क्वेश्चन इज क्लियर फॉर एवरीवन. लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज, दैट इज क्वेश्चन नंबर 9. क्वेश्चन नंबर 9 इज क्वाइट ईजी. This is the, let me draw the figure here. This is the figure given. Two circles intersect at two points B and C. दो circle आपके पास B और C point पे intersect करते हैं. Through B two lines segment ABD and PBQ. ABQ, ABD और PBQ आपके पास जो line segment है वो दूसरे को intersect करते हैं A पे, D पे and P पे. Prove that angle ACP. Angle मेरे को prove क्या करना है? Angle ACP. That means my this angle ACP. My this angle is equal to angle QCD, Q, C and D. मेरे को ये इसके equal prove करना है. Fine. First of all, given में तो बहुत कुछ है नहीं, वैसे आप लिख सकते हैं ये तो जो आपको given है question में. आप जो भी यहाँ पे given लिखेंगे तो जो question में आपको given है, you can mention all that here in the given. To prove में आप लिख सकते हैं, आपको prove क्या करना है इस question में? आपको prove करना है angle ACP को QCD के इक्वल प्रूव करना है. QCD के इक्वल प्रूव करना है. हियर वी विल स्टार्ट विद आवर प्रूफ और आप सॉल्यूशन लिख सकते हैं. फाइन, नाउ आई विल टेक, सी अगर मैं हल्का सा यहाँ पे इस तरीके से इसको ज्वाइन कर लेती हूँ, ए और पी को अगर मैंने ज्वाइन कर लिया तो ए पी विल बी माई कोड. नाउ देखो ए पी अब मेरी क्या बन चुकी है? कोड. और ये जो कोड है ये ऊपर वाले सेगमेंट में, उस वाले सर्कल को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, ये वाले सर्कल की हम बात कर रहे हैं, बिग वाले सर्कल की. एपी मेरे पास कोड है और ये जो एपी है वो दो एंगल कंस्ट्रक्ट कर रही है. तो ये वाला एंगल देखो, एपी बेस पे एक तो ये वाला एंगल बन रहा है और एपी बेस पे एक ये वाला एंगल बन रहा है. ये देखो ये वाला, ये दो एंगल बन रहे हैं. एंड वी हैव स्टडीड एंगल सबटेंडेड बाय द कोड इन द सेम सेगमेंट आर ऑलवेज इक्वल. तो अगर मैं इस एंगल को x लेके चलती हूँ तो व्हाट विल बी मेजर ऑफ दिस एंगल? दिस एंगल विल बी ऑफ x डिग्री. बिकॉज हमने ये प्रॉपर्टी पढ़ी थी एक्सरसाइज में, पिछली एक्सरसाइज में, कि कोई कोड हमारे पास है
कि अगर मेरे पास कोई सॉरी अगर मेरे पास कोई कोड है वो सेम सेगमेंट में जो एंगल बनाती है, जैसे ये ऊपर वाला सेगमेंट है मेरे पास, अगर वो सेम सेगमेंट में जो एंगल बनाती है, दीज टू एंगल विल ऑलवेज बी इक्वल. सेम ही हम यहाँ पे करेंगे कि वही प्रॉपर्टी का यूज करके हमने यहाँ पे लिखा कि दिस एंगल, इफ दिस एंगल इज ऑफ एक्स देन एक्स देन दिस एंगल विल बी ऑफ एक्स. ओके, हम यहाँ तक पहुंच चुके हैं. अब जस्ट सी, ये जो दो लाइन है वो क्रॉस की फॉर्मेशन कर रही है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है, तो ये और ये वर्टिकली ऑपोजिट एंगल बनाते हुए एक दूसरे के ऑपोजिट में फेस किए हुए हैं. ओके, अगर ये एंगल x है तो ये एंगल किसके इक्वल हो जाएगा, x के इक्वल, बिकॉज ऑफ वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, क्योंकि क्रॉस की फॉर्मेशन बन रही है. ये x है तो ये एंगल भी x हो जाएगा. और फिर एक बार फिर से हम यहाँ पे एक कोण बनाने की कोशिश करते हैं d और q के बीच में. सेम हम यहाँ पे लेके चलेंगे, वाट d और q, मेरे पास एक कोण है, d और q जो है वो दो एंगल बना रही है. एक एंगल तो उसने बनाया है ये वाला b पे, और दूसरा एंगल वो बना रही है c पे. देन द मेजर ऑफ दिस एंगल विल बी इक्वल, अगर वो एंगल x का है तो ये एंगल भी आपके पास कितने डिग्री का आएगा, x डिग्री का आएगा. और अगर ये x था, ये भी x आ चुका है, दिस इज व्हाट वी हैड टू प्रूव इन दिस क्वेश्चन. बट हम इस क्वेश्चन को लिखेंगे कैसे, एंगल ए सी पी विल बी इक्वल टू एंगल ए बी पी, बिकॉज एंगल सबटेंडेड बाय द कोण, एंगल सबटेंडेड बाय द कोण इन सेम सेगमेंट आर इक्वल. है, हम पढ़ चुके इस थ्योरम को, एंगल ए सी पी इज इक्वल टू एंगल ए बी क्यू, और एंगल ए बी क्यू किसके इक्वल है, एंगल ए बी पी किसके इक्वल आ जाएगा, एंगल डी बी क्यू के इक्वल आ जाएगा. यहाँ पे आप लिख सकते हैं रीजन, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स. और फिर आप लिखेंगे यहाँ पे, अगर ये x के इक्वल है तो ये भी x के इक्वल आएगा, एंगल डी बी क्यू. डी बी क्यू अगर आपके पास जितने का है उतने का ही डी सी क्यू आएगा, बिकॉज सेम रीजन, एंगल सबटेंडेड बाय द कोण इन द सेम सेगमेंट are always equal. तो आपने क्या प्रूव कर दिया, एंगल ए सी पी इज इक्वल टू एंगल क्यू सी डी, hence verified or hence proved. सो इस वीडियो में हम दो ही क्वेश्चंस करेंगे, रिमेनिंग क्वेश्चन वी विल डू एंड डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास. आई होप यू हैव अंडरस्टूड बोथ द क्वेश्चन. इफ रियली यू हैव अंडरस्टूड इट वेल, प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल फॉर माई मोटिवेशन, सो दैट आई मे इम्प्रूव माई सेल्फ, आई मे ब्रिंग बेस्ट वीडियोज फॉर यू इन फ्यूचर. स्टे ट्यून विद मी, वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन गुड बाय एंड टेक केयर ऑफ योर सेल्फ.